90% लोग नहीं जानते होंगे कि एक हवाई जहाज में पैसेंजर के सामान को कहाँ रखा जाता है। आपने देखा होगा कि हवाई जहाज में यात्रियों के बैठने की जगह तो होती है, पर भारी सामान को रखने के लिए कोई जगह नहीं होती है। ऐसे में क्या यात्रियों के सामान को दूसरी प्लेन से लाया जाता है? वीडियो को पूरा देखने से पहले वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। दोस्तों, आप बस और ट्रेन की तरह एरोप्लेन पर अपनी मर्जी से सामान नहीं ले जा सकते हैं। हवाई जहाज में यात्रा करते समय एक व्यक्ति 15 केजी सामान, हैंडबैग 7 केजी का ले जा सकता है। कोई इससे ज्यादा सामान ले जाना चाहता है तो उसको प्रति केजी 500 रुपए चार्ज देना पड़ेगा। बड़े बैग को ले जाने के लिए कंटेनर बना होता है, उसमें उस कंटेनर में सारे सामान को भरा जाता है। और इस तरह की वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।